આંબેડકર હોલ ખાતે સંજય મ્યુઝિકલ નાઇટ દ્વારા ડ્રગ્સ છોડો મ્યુઝિક પકડો કાર્યક્રમ યોજી જાગૃતિ લાવવા પ્રયાસ કરાયો સુરતના યુવા પેઢી નશાના કારોબાર સાથે પોતાના જીવનને બરબાદી તરફ લઈ જઈ રહી છે આજે મોટી માત્રામાં ડ્રગ્સના કારોબારીઓને સુરત શહેર પોલીસ દ્વારા કરવામાં આવી રહ્યા છે જેથી યુવાનો સારી અને સામાન્ય લોકોની જેમ જીવન જીવી શકે ત્યારે સુરત શહેરની વિવિધ સામાજિક સંસ્થાઓ દ્વારા પણ પોલીસના સહયોગથી નો ડ્રગ્સ ઇન સુરત સિટી કાર્યક્રમ કરી લોકોને જાગૃત કરવાનું ભગીરથ કાર્ય કરી રહ્યા છે ત્યારે માન દરવાજા પાસેના ડોક્ટર સાહેબ આંબેડકર હોલ ખાતે સંજર મ્યુઝિકલ નાઇટ દ્વારા ડ્રગ્સ છોડો મ્યુઝિક પકડો કાર્યક્રમ યોજી જાગૃતિ લાવવા પ્રયાસ કરાયો હતો મારું નામ પ્રવીણભાઈ દેવગાણિયા છે આજે એક સુંદર અને સારો વિષય છે ડ્રગ્સ છોડો અને સંગીત અપનાવો જજ બનીને જજમેન્ટ આપવું એક સારો અનુભવ છે અને આજનો જે વિષય છે આજના વિષયને કારણે વિષય જોઈને એટલો ખુશ થયો કે ના પૂછો વાત

આગળ લોકો લોકોમાં પ્રસરે લોકોને જાણ થાય એ ખૂબ જ જરૂરી છે સાદિકભાઈ અને સમીરભાઈએ સામાજિક કાર્ય માટે અને સામાજિક સમાજમાં એક નવી પ્રવૃત્તિ અને નવું નવી જાગૃતિ માટે આજે સંગીતનો શો કરી રહ્યા છે એ ખૂબ જ વખાણવાલાયક અને આનંદદાયક પ્રોગ્રામ છે ડ્રગ્સ એ પોતાને અને પોતાના પરિવારને બરબાદ કરનાર એક ખરાબમાં ખરાબ વસ્તુ છે જે કોઈ પણ ડ્રગ્સ ન લેવું જોઈએ ડ્રગ્સને દૂર કરવું જોઈએ લોકો જે ગીત ગાઈ રહ્યા છે અને આનંદ કરી રહ્યા છે એ માહોલ ખરેખર માણવાલાયક અને સારો છે हाँ सबसे पहले तो गुजरात और सूरत की जनता को नमस्कार आदाब और मेरा नाम है राजा शेख और यहाँ पर मुझे इस्पेशली इन्वाइट किया गया है जज के रूप में और इनवाइट किया है हमारे समीर भाई ने जो एक लक्ष्य लेकर चल रहे हैं नशा मुक्ति अभियान चला रहे हैं और इनका एक लक्ष्य है शायद में मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान से नशे को ख़त्म करना वैसे ख़त्म करने की कोशिश लगातार बहुत से लोग कर रहे हैं मुझे ऐसा लगता है चाहे फिर वो डॉक्टरी के जरिए हो या किसी भी प्रकार के ज़रिए हो लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने संगीत को लेकर जो चुना है लक्ष्य तो मैं समझता हूँ कि इसमें इनको कामयाबी ज़रूर मिलेगी क्योंकि संगीत मैं समझता हूँ कि संगीत से जैसी कोई दवा नहीं है संगीत से लोगों को जोड़कर वो आदत को छुड़ाना मैं समझता हूँ इसमें बिल्कुल मैं सहमत हूँ इन लोगों के कार्य से देखिए वैसे मैंने जजिंग के कार्यक्रम अन्य किए हैं और जज बन के कई प्रोग्रामों में गया हूँ लेकिन स्पेशली आज जो मुझे खुशी हो रही है मैं बयां नहीं कर सकता हूँ इसलिए कि ये हमारे हिंदुस्तान का हमारे भारत देश का मुस्तकबिल का सवाल है और मैं समझता हूँ कि ऐसे कार्य करना बहुत कम लोगों के विचार में आता है जो हमारे समीर भाई ने आज ये लक्ष्य चुना है और साथ में हमारे दादा और जो उनकी टीम जो सा, सारे दोस्त और सादिक भाई स्पेशली जो हमारे समीर भाई के खास ये दोनों ने लक्ष्य चुना है आज मुझे बेहद खुशी है और ये सच्चाई है बिल्कुल ये बनावटी बात नहीं है एक बिल्कुल कन्फर्म बात है।, है मेरा नाम समीर खान पठान समीर भाया, आपने भाया, आपने भाया, एक्चुअली ये मेरे दिमाग में तब से आया तब से ये ड्रग्स को लेके जो लोगों में जवान तबके के अंदर जो ये नक्श जो ये नशा फैल रहा है उसको लेके ये स्लोगन मेरे दिमाग में आया क्यों ना हम इस तरीके से इस चीज़ की पहल करें ताकि लोग नशा छोड़े ड्रग्स छोड़े और म्यूजिक पकड़े कैसा अनुभव हुआ यहाँ पर पे ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस रहा और ये एक्सपीरियंस मुझे बहुत अच्छा रहा काफ़ी लोगों के साथ मिले सहयोग मिले जैसे हमारे दादा है साजिद भाई है और भी बहुत सारे लोग हैं जिनका नाम लूँगा तो बहुत देर हो जाएगी लेकिन बहुत सारे लोगों ने साथ दिया सहयोग सा, दिया मुझे और अच्छी तादाद में लोगों ने मिल के इसको निभाया आगे, आगे ये मेरा पहला स्टेप है और इन आगे बड़े बड़े स्टेप में लेने के लिए तैयार है ये प्रोग्राम करने के पहले मैं थोड़ा सा डर रहा था थोड़ा सा हिचकिचा रहा था कि क्या लोग मेरा साथ देंगे ये नशे को छोड़ के ये चीज़ों के अंदर मैं जिसको बुला रहा हूँ लेकिन जब आज मैंने लोगों की मेजोरिटी देखी और यहाँ पे जब सब लोग आए मेरे लिए तो मुझे बहुत खुशी हुई और मुझे लगा कि ये मुझे बहुत पहले ले लेना चाहिए था बट मैं लेट हो गया लेकिन ठीक है जब स्टार्ट किया है तो इसको अंजाम तक पहुँचाएंगे इन शीत क्या जिन्होंने गीत गाया बहुत बेहतरीन गीत गाए और कॉम्पिटिशन को कामयाब किया जो ये विनर हैं इनके लिए हमारे कुछ ट्रॉफीज़ है से, फर्स्ट सेकेंड थर्ड के लिए और जो लोगों ने हिम्मत की है कि हम गाएंगे तो उनके लिए हमने आश्वासन इनाम की भी थोड़ी सी कोशिश की है और जैसे ये प्रोग्राम आगे बढ़ेंगे वैसे ही हम ट्रॉफिया और वगैरह भी सब बढ़ाते जाएंगे